नमस्कार दोस्तों, आर के इलेक्ट्रॉनिक झारखंड चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हमारे पास आहूजा कंपनी का 250 वाट का एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आई हुई है, जो कि आज हम इसे रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों, इसमें जो फॉल्ट है सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा और फिर मैं इसे लाइव दिखाऊंगा। तो इसमें जो भी हम रिपेयर करेंगे दोस्तों, बिल्कुल आपके सामने, कैमरे के सामने करेंगे। और दोस्तों, वीडियो मैं थोड़ी सी आज मैं लंबी बनाऊंगा। और जैसा कि इस एम्पलीफायर के बारे में पूरी डिटेल से आज हम बताने वाले हैं कि दोस्तों, इस एम्पलीफायर में जो प्रॉब्लम है, इसमें लाइन हमारी बिल्कुल ऑन हो रही है, सारी सिस्टम दोस्तों ऑन हो रही है, लेकिन इसमें आवाज़ जो है, इसमें जो ऑडियो है वो बिल्कुल ही बंद है। तो कुछ भी इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो मैं यहाँ पे आपको स्पीकर कनेक्शन में कर लिया हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा स्पीकर का कनेक्शन किया हुआ है। और यहाँ से हमारी इनपुट है, जो कि लाइन सीरीज करने के लिए लाइन इन, और इसके ऊपर में लाइन आउट का यहाँ पे सॉकेट दे रखी है। और दो हमारे जो मेन होते हैं ऑक्स 1 और ऑक्स 2 के लिए, तो इसी से हम ऑक्स 1 और ऑक्स 2 जो है दोस्तों, इससे हमारी एम्पलीफायर कोई भी काम नहीं कर रही है। तो इसे आज हम रिपेयर करेंगे। और इसका जो प्रॉब्लम होता है दोस्तों, कहाँ कहाँ से होता है, तो इसमें 3 तरह का जो इसमें बोर्ड लगा हुआ है, एक जो कि तीनों में हमें आपको चेक करके बताएंगे बिल्कुल। तो सबसे पहला जो हम आपको दिखाएंगे, मैं अपने एम्पलीफायर में लाइन इनपुट कर दिया हूँ, देख सकते हैं एम्पलीफायर में दोस्तों हमारी लाइन सब आ चुकी है और ओवरलोड वगैरह भी कुछ भी नहीं है। हमारी एम्पलीफायर जो बिल्कुल नॉर्मल स्थिति में है, नॉर्मल मोड में है। तो मैं यहाँ पे ऑक्स 1 में अपना केबल कनेक्ट कर लेता हूँ और फिर देखते हैं आगे। तो जैसा कि देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है। और दोस्तों, वॉल्यूम हम यहाँ पे हम दोनों वॉल्यूम को हम फुल कर लेंगे और इस सॉकेट में अपने हाथ से हम ट्रिगर देंगे। तो यहाँ पे हमारी आउटपुट लेवल जलनी चाहिए, स्पीकर में हमारी ऑडियो आनी चाहिए, जैसे कि हमिंग टाइप में आनी चाहिए ऑडियो, जो कि भन भन करके आनी चाहिए, जो कि कुछ भी नहीं मिल रही है मुझे। तो मैं आपको ऑक्स 2 में भी करके दिखाता हूँ। तो सारी प्रक्रिया जो है दोस्तों, मैं आप लोगों के बीच बिल्कुल क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो देख सकते हैं ये हमारी ऑक्स 2 है और मास्टर की जो वॉल्यूम हमने फुल करके पहले से रखा हुआ है, तो कोई भी ऑडियो इसमें नहीं है। तो यहाँ पे मैं स्विच जो नीचे दिया हुआ है माइक और ऑक्स के लिए, तो स्विच को भी हमने अप डाउन करके देख लिया हूँ, फिर भी इसमें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है। तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को हम कैसे दूर करेंगे, इसके बारे में हम पूरी डिटेल से बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को आप लोगों को कंटिन्यू देखना है। और ये प्रॉब्लम दोस्तों बहुत सारी एम्पलीफायर में आपको देखने को मिलेगी, और एक प्रॉब्लम नहीं होती है इस प्रॉब्लम के लिए। तो इसे दूर करना कैसे है, आपको कहाँ कहाँ पे चेक करना होता है, तो सारी चीज़ें दोस्तों मैं विस्तार से बताऊंगा आपको। तो वीडियो में आप लोग एंड तक बने रहिए। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, इससे दोस्तों अगर कुछ नया सीखने को मिला, तो आप लोग वीडियो के अंत में लाइक ज़रूर कीजिए। और मन में कोई भी डाउट हो तो दोस्तों कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से वीडियो लेकर के आता हूँ, तो एक लाइक तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए मैं इसकी जितने भी स्क्रू हैं वो हम खोल लेते हैं और फिर देखते हैं आगे कि हम कैसे कैसे हम इसे चेक करेंगे। बिल्कुल दोस्तों, आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप हम बताएंगे कैसे कैसे हमें आगे बढ़ना है, कैसे कैसे हमें चेक करना है। अगर आप नए मैकेनिक होंगे, अगर आप नया काम करना भी चाहते हैं, तो भी दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप खुद से आप काम कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप हमारी वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच करते हैं तो आपको स्किप करके बिल्कुल ही नहीं देखना है। तो देख सकते हैं एम्पलीफायर जो है कभी खुला हुआ नहीं है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे खोल रहा हूँ और इसके अंदर धूल वगैरह आप देख सकते हैं, पूरा मकड़ी का जाल वगैरह सब लगा हुआ है। तो यहाँ पे हम इसे ब्लोवर से साफ़ भी कर लेंगे। तो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम होती है हमारे ड्राइवर बोर्ड से भी हो सकती है, बीटी बोर्ड से भी हो सकती है, और हमारी जो ऑक्स वाली जो बोर्ड होती है वहाँ से भी हो सकती है। तो यहाँ तक काम करने के लिए आपको दोस्तों सबसे पहले इसे जब हम ब्लोवर से पूरा एम्पलीफायर को हम क्लीन कर लेंगे यहाँ पे, उसके बाद फिर हम सॉकेट वगैरह जितने भी सप्लाई है, सारी सप्लाई आपको मैं स्टेप बाय स्टेप चेक करके बताऊँगा। तो यहाँ से हम इसे पहले ब्रश मार लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एम्पलीफायर हमने यहाँ पे क्लीन कर लिया है। और इसका जो आगे का जो प्लेट है, ये प्लेट दोस्तों हमें खोल लेना है, ताकि हमें कोई भी सप्लाई चेक करने में हमें आसानी भी होगी। तो यहाँ से हम सप्लाई खोल लेंगे और सप्लाई खोलने के बाद में
बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको वोल्टेज चेक करके भी हम बताएंगे कि कहाँ कहाँ पे आपको मल्टीमीटर से चेक करना है। वैसे तो दोस्तों अगर आप जो बहुत सारे भाई लोग ऐसे भी हैं जिनके पास बहुत सारा अनुभव है, वे लोग इस काम को करने में ज़रा सा भी देर नहीं करते हैं। थोड़ी सी उनको समय दीजिए, 10 से 15 मिनट में ऐसी ऐसी प्रॉब्लम दूर कर भी देते हैं। लेकिन जो लोग नए लोग होते हैं उनके साथ ये दिक्कत होती है कि कहाँ पे चेक करें और कैसे चेक करें। दोस्तों सामान अगर जलती है तो नज़र में तो आ जाती है, लेकिन कुछ सामान ऐसे भी हैं जो कि आप कहीं भी देखेंगे तो आपको कहीं पे भी जली हुई नज़र नहीं आएगी। तो यहाँ से देख सकते हैं सबसे पहला जो हमारी जो जांचने का जहाँ सिलसिला जो होता है दोस्तों, ये हमारी हरा कलर की आप केबल देख रहे हैं। एक केबल दोस्तों हम इस ऑडियो के लिए है, जो कि सारा सिस्टम जो है यहाँ पे 4 आप केबल देख रहे थे, जो कि हमारी 2 ऑक्स 1 और ऑक्स 2 के लिए थी। तो मैं यहाँ पे एक बार फिर से लाइन इनपुट कर लिया हूँ, और इनपुट करने के बाद में तो दोस्तों 2 चीज़ हम पहले यहाँ पे ड्राइवर बोर्ड में चेक कर लेना है मुझे। इसकी जो बेस वोल्टेज है 0.5 वोल्ट हमें मिल रही है या नहीं, फ़िलहाल मुझे ये देख लेना है। तो आपको 200 DC में हमने सेट करके रखा हुआ है, और देख सकते हैं ये हमारी मेन सप्लाई है जो कि 30 वोल्ट के करीब हमें मिल रही है। यहाँ तक ठीक है। उसके बाद जो है सो मैं ट्रांजिस्टर के पर भी देख लेता हूँ, तो यहाँ से भी हमें लगभग 0.5 वोल्ट मिल रही है एक पार्ट में। तो दूसरे पार्ट तरफ भी देख लेना है मुझे। तो इस ट्रांजिस्टर में भी हमें सप्लाई मिल रही है, यानी कि दोस्तों ड्राइवर बोर्ड जो है सो यहाँ तक ठीक है। और ड्राइवर बोर्ड में भी हमें चेक करना है, कहाँ कहाँ पे चेक करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो यहाँ पे ऑक्स और माइक के लिए जो एक स्विच दिया हुआ है दोस्तों, अगर ये स्विच भी अगर आपके साथ अगर ख़राब होती है तो भी ऑडियो जो है वो आपको बंद हो जाएगी, कुछ भी ऑडियो शो नहीं करेगी। तो यहाँ पे एक स्विच है, तो मैं अगर आपको स्विच में अगर कंफर्म करना है तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक चिमटा से शॉर्ट करके भी आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे स्विच ख़राब नहीं है। तो दोस्तों अगर स्विच ख़राब होता तो दोनों एक साथ स्विच ख़राब नहीं हो सकता है कभी, अगर ख़राब होता तो एक ख़राब होता है। तो आपको यहाँ पे करना क्या है कि ड्राइवर बोर्ड को हम बाहर निकाल लेंगे, और ड्राइवर बोर्ड से ही हम स्टार्ट करेंगे इसे चेक करने के लिए कि हम ड्राइवर बोर्ड में कहाँ कहाँ हमें ऑडियो हमें मिलेगी। तो ड्राइवर बोर्ड को दोस्तों यहाँ से हम निकाल लेना है मुझे खोल के। तो दोस्तों अगर आप पूरी वीडियो को आप देख लेते हैं तो आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है। एम्पलीफायर के मामले में दोस्तों आपको मैं आज मास्टर बना के ही छोड़ दूँगा। तो यहाँ पे ये जो ड्राइवर बोर्ड है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो दोस्तों ऐसी ड्राइवर बोर्ड के लिए हमने बहुत सारे वीडियो अपलोड बनाए हुए हैं आप लोगों के लिए। तो फिलहाल जो मैं ऑडियो के लिए बता रहा हूँ, ये 4007 का यहाँ पे 2 डायोड आप देख रहे हैं। ये दोनों डायोड को आपको चेक कर लेना है। अगर दोस्तों कोई भी ख़राब हो तो ऑडियो बंद हो जाएगी। और यहाँ पे ये हमारा ऑडियो सेक्शन है। यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर और 3 कैपेसिटर लगे हुए हैं, इसे आपको चेक कर लेना है। और बाकी इधर जो 3 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं बड़ी वाली, इधर आपको कुछ भी नहीं करना, इधर का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इधर प्रॉब्लम होती तो फिर शॉर्टिंग का समस्या बन जाती। तो मैं आपको यहाँ पे चेक करके बता रहा हूँ 4007 के बारे में। तो यहाँ पे बीप की साउंड आनी चाहिए अगर ख़राब होगी तो। यहाँ से हमारी डायोड जो है बिल्कुल ठीक है, रीडिंग बता रही है हमारी डायोड में। तो रीडिंग हमारी ओके है दोस्तों, डायोड हमारी यहाँ से ओके है। तो यहाँ से हमारी ऑडियो जो है वो बंद नहीं है। तो मैं दूसरा जगह टेस्ट करके दिखा रहा हूँ आपको। तो ये हमारा यहाँ से ये सेक्शन जो है दोस्तों हमारा, ये हमारा ऑडियो सेक्शन है जो कि हमारा एम्पलीफायर का काम करता है। तो यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो कि 18-15 के 2 ट्रांजिस्टर हैं। तो यहाँ पे आपको सप्लाई चेक करने हैं, जो कि मैं यहाँ पे आपको टेस्ट करके भी बताऊँगा। और यहीं से हमारी ऑडियो मेन ऑडियो जो बनती है, तो इसकी जो मेन ऑडियो बन रही है उसका भी हम कनेक्शन आपको बताएंगे। तो यहाँ से इस स्क्रू को खोल करके इसकी जो प्लेट्स हम ऑडियो बोर्ड को बाहर निकालेंगे, तभी हम आपको अच्छी तरीके से दिखा पाते हैं। तो दोस्तों अगर मन में कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर नहीं समझ में आया हो तो भी कमेंट कीजिए, मैं फिर से आपको इसके बारे में पूरी फुल डिटेल के साथ एक वीडियो और बनाएंगे अगर नहीं समझ में आया हो तो। वैसे तो दोस्तों मैं भरपूर प्रयास करूँगा कि इस वीडियो में ही कि पूरा क्लियर बता पाऊँ। और अगर आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया हो तो कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा, आप लोग रिप्लाई ज़रूर दीजिएगा। तो यहाँ से इसे हम खोल लेते हैं, और थोड़ी सी वीडियो लंबी है, आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताने के लिए। अभी और भी इसमें चेक करने का जो तरीका है दोस्तों मैं और भी बताऊंगा। यहाँ से अगर प्रॉब्लम दूर हो जाती है
तब भी मैं आपको इसकी जो नेक्स्ट जहाँ पे हमें जांच करना है वहाँ भी हम दिखाएंगे। अगर ड्राइवर बोर्ड ओके है तब भी दिखाएंगे। तो किसी भी कीमत पर वीडियो छोड़ के आपको जाना नहीं है, तभी आप अच्छी तरीके से जान पाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, आपको दोनों ट्रांजिस्टर पे सप्लाई चेक करने। अगर दोस्तों 2 ट्रांजिस्टर में से किसी एक ट्रांजिस्टर में भी अगर सप्लाई ना जाए तो दोस्तों उस कंडीशन में जो ऑडियो है वो गायब हो जाएगी। तो आपको जो ऑडियो का जो वायर आपको मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे, और उसे कैसे ट्रेस करना है ये भी हम बताएंगे आपको। तो यहाँ पे अपने एम्पलीफायर में हमने यहाँ पे लाइन इनपुट कर दिया हूँ, और इनपुट करने के बाद में यहाँ पे आपको ट्रिगर देना है। और अगर आप यहाँ पे ट्रिगर देंगे तो अब जैसे ट्रिगर देंगे तो वहाँ पे ऑडियो आपको आवाज़ आनी चाहिए अपने स्पीकर में। तो जब इस तरह की अगर प्रॉब्लम आप चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको स्पीकर कनेक्ट कर लेना होगा, तभी आप अच्छे से चेक भी कर पाएंगे। तो मैंने यहाँ पे स्पीकर पहले ही दिखा दिया हूँ, कनेक्शन करके मैं रखा हुआ था। और हाथ से आपको या फिर कोई चिमटा लेना है, कोई भी पतली चीज़ स्क्रू ड्राइवर ले करके आपको ट्रिगर देना है यहाँ पे। ये हमारी ऑडियो के लिए यहाँ से पीला कलर की जो केबल निकली हुई थी ये हमारे वॉल्यूम में गई है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी ऑडियो मिल रही है, यहाँ तक हमारी बिल्कुल ऑडियो मिल रही है। अगर दोस्तों 18-15 में से कोई भी ट्रांजिस्टर अगर ख़राब होती तो यहाँ पे ऑडियो हमारी नहीं मिलती इस जगह पे, ठीक है। यहाँ से कोई भी ऑडियो हमें नहीं मिलती है, लेकिन यहाँ पे हमारी सारी ऑडियो मिल रही है। अगर आप वोल्टेज भी आप यहाँ चेक करेंगे तो ऑडियो मिल रही है, इसका मतलब वोल्टेज यहाँ पे परफेक्ट आ रही है। अगर वोल्टेज नहीं आती तो ऑडियो भी नहीं मिलती। तो मैं आपको एक बार कन्फर्म वोल्टेज भी चेक करके भी दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे वोल्टेज भी मिल जाएगी आपको। तो ये प्रॉब्लम जो है हमारी ड्राइवर बोर्ड से नहीं है। अगर ड्राइवर बोर्ड से भी अगर प्रॉब्लम होती दोस्तों तो आपको सेम इसी तरीके से जांच भी करना है। तो एक हमारा यहाँ पे भी हमें वोल्टेज मिला लेना है, देख सकते हैं 18-15 में, जो कि यहाँ पे वोल्टेज हमें मिल भी रही है लगभग 8 वोल्ट के आसपास, और लगभग 1 वोल्ट। और यहाँ से ये हमारे 18-15 है, तो यहाँ पे भी वोल्टेज हमें मिल रही है। तो यहाँ पे दोस्तों सारी पल्स वगैरह सब कुछ मिल रही है, सिग्नल भी ठीक है। और ये हमारा ऑडियो सेक्शन है ये हमारा। तो जब यहाँ से आप कोई भी चीज़ से अगर आप यहाँ पे ट्रिगर देंगे, डायरेक्ट हाथ से भी देंगे तो ऑडियो मिलेगी। अगर सभी जगह पे सप्लाई सही है तो, अगर सप्लाई सही नहीं है तो फिर ऑडियो भी यहाँ से गायब हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे हमारा जो ड्राइवर बोर्ड का सेक्शन है बिल्कुल ओके है। अब दोस्तों हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि अब हमें चेक करना है। तो ड्राइवर बोर्ड जो है मेरा यहाँ से बिल्कुल ओके है। तो अब जो हम चेक करेंगे वो दोस्तों बीटी बोर्ड में चेक करेंगे, जहाँ से बेस ट्रेबल कनेक्शन हमें करना है। अगर बेस ट्रेबल बोर्ड में भी अगर दोस्तों सप्लाई वगैरह नहीं जाएगी तो बास ट्रेबल तो काम करना बंद ही कर देगी, लेकिन आपका आवाज़ भी हो सकता है गायब हो जाए। वहाँ पे अगर ऑडियो सिग्नल ना पहुँचे तो भी ऑडियो आपको नहीं मिलेगी। तो आपको मैं उसे जांच करने के लिए उसका जो तरीका है वो मैं यहाँ पे अभी बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। तो यहाँ तक कि कोई भी एम्पलीफायर हो, इस मॉडल की कोई भी एम्पलीफायर हो, आप खुद से रिपेयर कर सकते हैं। तो पहला ये दोनों आपको डायोड चेक कर लेना है ड्राइवर बोर्ड में। और एक हमारा यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, ये दोनों को मैं फिर से एक बार रिप्लाई करके बता रहा हूँ, जो कि ये दोनों देख सकते हैं यहाँ पे। ये दोनों ट्रांजिस्टर आपको चेक करना है। उसके बाद ये कैपेसिटर को भी आपको चेक कर लेना है। अगर दोस्तों ये कैपेसिटर ख़राब हो जाएगी तो भी वोल्टेज को ड्रॉप कर देगी और 18-15 में जो करंट है बिल्कुल रुक जाएगी और ऑडियो गायब हो जाएगी। तो यहाँ तक दोस्तों ये हमारा ड्राइवर बोर्ड का काम था, लेकिन यहाँ से हमारी ऑडियो मिल रही है, इसका मतलब ड्राइवर बोर्ड मेरा ओके है। अब जो हम जांच करेंगे उसके लिए हम कैमरे को भी थोड़ी सी सेटिंग कर लेते हैं, ताकि आपको मैं अच्छी तरीके से दिखाने का भी प्रयास करूँ। एक बोर्ड दोस्तों हमारा यहाँ से भी है, एक बीटी बोर्ड है, और एक हमारे सभी माइक का जो कनेक्शन होता है, जो कि ऑक्स 1 वाला जो पीसीबी आप देख रहे हैं, यहाँ से भी हमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो 2 जगह और हमें चेक करना है। अगर इसमें से कोई भी कनेक्शन हो तो आप रिपेयर कर सकते हैं। तो ये जो आप हरा कलर की केबल देख रहे हैं ये दोस्तों हमारे ऑक्स 1 के लिए है, जो कि हम यहाँ से इनपुट करके इसे ट्रेस कर सकते हैं। अगर ये केबल अगर हमारी ख़राब हो जाए तो भी प्रॉब्लम कर सकती है। और ये ब्लू कलर की है, ये हमारी ऑक्स 2 के लिए है, जो कि हमारी इनपुट है। और ये हमारा लाइन आउट के लिए है। ये केबल जो आप देख रहे हैं हमारी लाइन आउट के लिए, जो कि आप एम्पलीफायर सीरीज़ का काम आता है इसमें। और एक हमारा ये जो वॉयलेट कलर की देख रहे हैं ये हमारा, ये वॉयलेट कलर की आप देख रहे हैं ये हमारी लाइन इन के लिए है, जो कि इसमें भी आप सीरीज़ कर सकते हैं एम्पलीफायर को।
तो 4 केबल है, चारों को मैंने आपको डिटेल बता दिया है। ये चारों को आप कंटिन्यूटी मिला लेना है आपको, लेकिन जल्दी ख़राब ये होता नहीं है। तो यहाँ से आपको करना क्या है कि कैमरे को हम थोड़ी सी सेट कर लेना है मुझे, और आपको दिखाते हैं कि हम अभी और क्या क्या इसमें हम चेक करेंगे। तो इस विधि अगर इस तरीके से अगर आप काम करते हैं तो दोस्तों आपको कभी भी निराश नहीं होना पड़ेगा। तो ये जो वॉयलेट कलर की आप देख रहे हैं दोस्तों, ये हमारा बीटी सेक्शन से आया हुआ है, और ये पीला कलर की आप देख रहे हैं ये हमारे ड्राइवर बोर्ड की ओर गया हुआ है, जहाँ से हम ट्रिगर से ऑडियो ले रहे थे। ये पीला कलर की ड्राइवर बोर्ड में है, ड्राइवर बोर्ड से आया हुआ है, और ये हमारा मेन ऑडियो है। और जो हमारी ऑडियो सिग्नल है वो दोस्तों यहाँ से, जो कि ऑक्स 1 से हो करके आपको सीधा बीटी बोर्ड में गई हुई है, और बीटी बोर्ड से ये वॉयलेट कलर की केबल यहाँ पे आई है। तो दोस्तों हम बीटी बोर्ड को बाहर निकालेंगे, और यहाँ पे हम सप्लाई वगैरह जो भी है हम चेक करके देख लेंगे, और इसमें डायरेक्ट ऑडियो इन करके भी देखते हैं हमारी एम्पलीफायर बजती है या नहीं बजती है। तो इससे हम खोल लेते हैं कैमरे को सेट करके, और फिर हम आगे देखते हैं आगे। और इस बोर्ड में भी प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद जो है दोस्तों, अगर बीटी बोर्ड से में रिपेयर होती है तो ठीक है, नहीं तो फिर ये बोर्ड को भी हम, इसके बारे में भी हम बताएंगे। अगर रिपेयर वहाँ से भी हो जाएगी तो भी हम इसके बारे में आपको बताएंगे। वीडियो को आप लोगों को एंड तक ज़रूर देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। ऐसी वीडियो आपको बहुत कम ही लोग बताते हैं। जानते तो बहुत लोग हैं लेकिन बताते बहुत कम लोग हैं। तो मैं आप लोगों के लिए, और ख़ास करके जो डीजे वाले भाई लोग हैं या फिर नए काम को, इस काम को सीखना चाहते हैं नए लोग, उनके लिए वीडियो बहुत काम की चीज़ है। कहीं भी दोस्तों इस तरीके से अगर आप काम करेंगे तो कहीं से भी आप फंसिएगा नहीं, आप रिपेयर करके कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ से हम एम्पलीफायर को भी सेटिंग कर लेते हैं। तो कहीं पे भी दोस्तों आपको हमारे वीडियो में एडिटिंग वगैरह कुछ भी हम नहीं करेंगे और नहीं करते हैं। जो भी चीज़ है मैं आपको जेन्युइन चीज़ दिखाता हूँ, जो ओरिजिनल है, जो रियल है, वही चीज़ मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ और वही चीज़ मैं बताता हूँ। तो हो सके अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट भी करता हूँ, क्योंकि आप लोगों की तरफ से दोस्तों लाइक बहुत कम मिलते हैं, और आपके एक लाइक से ही मुझे मोटिवेट भी होती है। तो बीटी बोर्ड को हमें खोल लेना है। तो दोस्तों एक हमारा और भी चैनल है जो कि आरके टेक्निकल गाइड हमने ओपन किया हुआ है, तो उसमें थोड़ी सी मैं रुक करके वीडियो डाल रहा हूँ। तो अब उस चैनल को भी आप लोग सपोर्ट कीजिए। तो बहुत सारे बड़े लोगों का चैनल आप लोग सपोर्ट करते हैं, तो दोस्तों ये नया चैनल है, उसको भी आप लोग सपोर्ट कीजिए। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ब्राउन कलर की आप केबल देख रहे हैं, ये हमारे लाइन आउट के लिए है, जो कि आप इस एम्पलीफायर से दूसरा एम्पलीफायर में अगर कनेक्शन करना चाहेंगे तो यहाँ पे 4 केबल आए हुए हैं, जो कि 2 हमारे ऑक्स 1 और ऑक्स 2 के लिए है, और 2 हमारे इनपुट आउटपुट के लिए है। तो इस जगह पे दोस्तों आपको दिखाता हूँ मैं, ये हमारा एक और ब्राउन कलर की आप केबल देख रहे हैं। ये केबल दोस्तों हमारा जो आया हुआ है यहाँ से आया हुआ है, इस बोर्ड से आया हुआ है, जो कि ऑडियो सिग्नल है यहाँ से, और सभी माइक कनेक्शन होते हुए फिर इसी बीटी बोर्ड में इनपुट कर दिया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे जो सबसे पहला हमें अगर नियम से अगर आप चेक करेंगे तो सबसे पहले दोस्तों ऑक्स का कनेक्शन जहाँ है आपको वहाँ पे भी आपको वोल्टेज चेक कर लेना है। तो मैं थोड़ी सी आपको MP3 चला करके और बीटी बोर्ड में डायरेक्ट ऑडियो इन करके हम देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा मीटर का कोई भी केबल आप ले लीजिए, ये हमारे पास मीटर का केबल है, और इसी से हम ऑडियो डायरेक्ट करेंगे। तो ऑक्स 1 में दोस्तों हमने केबल का जैक लगा ही लिया है, लगाने के बाद हम ऑडियो डायरेक्ट करके यहाँ से देखते हैं आगे। अगर यहाँ से हमारी ऑडियो बजती है, बाजा बजती है, एम्पलीफायर बजती है बीटी बोर्ड में इन करने के बाद में, तो दोस्तों हमारी बीटी बोर्ड बिल्कुल ओके है, तभी ये चल रही है। तो हम यहाँ से ऑडियो इन करने के बाद देखते हैं। तो एक फेस हमने ऑक्स 1 में लगाया हुआ है, और एक हमारा ऑडियो का जो इनपुट कनेक्शन है यहीं से है। तो मैं आपको यहाँ से इनपुट कनेक्शन में सटा के देख रहा हूँ। ऑडियो डायरेक्ट इन करने के बाद भी बेस ट्रेबल हमारी काम कर रही थी, और आपको ये भी चेक कर लेना है दोस्तों कि हमारी ऑडियो काम कर रही है या नहीं। तो यहाँ से इनपुट देने के बाद में ये बीटी बोर्ड हमारा बिल्कुल ओके है। अगर ये बीटी बोर्ड ख़राब होती तो दोस्तों इनपुट करने के बाद भी हमारी एम्पलीफायर नहीं चालू होती। तो इसे हम टाइट कर देते हैं अब,
और इसे टाइट करने के बाद में एक चीज़ दोस्तों, हम बीटी बोर्ड में भी वोल्टेज हमें कहाँ पे चेक करना है ये भी हम बताएंगे आपको। तो एक यहाँ पे रेड और ब्लैक कलर के आप वायर देख रहे हैं, और एक यहाँ पे भी दोस्तों रेड ब्लैक कलर की वायर है। यहाँ पे 2 जगह आपको सप्लाई चेक करना है, जो कि इनपुट के पास जो सप्लाई है दोस्तों बीटी बोर्ड चलाने के लिए है, और जहाँ से ऑडियो आउटपुट का है जो मैंने लास्ट में आपको दिखाया है। यहाँ से दोस्तों हमारी सप्लाई लगभग 15 वोल्ट के करीब इधर हमारी ऑक्स 1 का जहाँ से कनेक्शन है उस बोर्ड में सप्लाई गई हुई है। कोई भी सर्किट को चलाने के लिए दोस्तों आपको वहाँ पे सप्लाई देना ज़रूरी है। अगर आप सप्लाई नहीं देंगे तो फिर बोर्ड वर्क नहीं करेगी। तो मैं आपको यहाँ पे वोल्टेज चेक करके भी दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमने 200 DC में हमने सेट करके रखा हुआ है। तो एक फेस जो है हमने बॉडी ग्राउंड लिया हुआ है एम्पलीफायर से, जो कि ब्लैक कलर की हमने बॉडी ग्राउंड कर दिया है। तो यहाँ से दोस्तों रेड में आप देखेंगे तो देख सकते हैं यहाँ से 15 वोल्ट के करीब मिल रही है जो कि इनपुट है, और यहाँ से भी आपको लगभग 15 वोल्ट मिलनी चाहिए, जो कि यहाँ से 31 वोल्ट मिल रही है, जो कि दोस्तों डायरेक्ट फिल्टर कैपेसिटर से आया हुआ है, जो कि हमारा ओवरलोड स्विच के लिए है। और यहाँ से हमें 15 वोल्ट मिलनी चाहिए जो सप्लाई के लिए है। तो यहाँ से हमारा बीटी बोर्ड बिल्कुल ओके है। और यहाँ से दोस्तों आपको जो चेक करना है एक जगह और आपको मैं दिखाता हूँ जहाँ से ये प्रॉब्लम अब हो सकती है। इधर से 2 जगह मैंने आपको क्लियर कर दिया है, ड्राइवर बोर्ड और बीटी बोर्ड। यहाँ से हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो तीसरा दोस्तों ये बोर्ड हमारा बचता है, तो बीटी बोर्ड को अब हमें छोड़ देना है, और बीटी बोर्ड से ही इस बोर्ड में हमें सप्लाई यहाँ पे 15 वोल्ट हमें मिलनी चाहिए। तो यहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ से इस अंदर ब्लैक रेड कलर की जो तार आई हुई है आप देख सकते हैं, यहाँ पे हल्की सी आपको नज़र आती होगी। तो यहाँ से जो सप्लाई आई हुई है इस जगह पे आई है, यहाँ पे 2 फिल्टर कैपेसिटर लगे हुए हैं। तो इस वाले फिल्टर कैपेसिटर में आपको 15 वोल्ट के करीब मिलनी चाहिए, 12 वोल्ट 15 वोल्ट मिलना चाहिए। तो यहाँ से मैं आपको वोल्टेज टेस्ट करके बता रहा हूँ। तो ये हमारे रेड कलर की जो डायरेक्ट वायर है यहाँ पे 15 वोल्ट बता रही है। और इसके बाद जो है यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के द्वारा, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये रेजिस्टेंस के द्वारा दोस्तों सप्लाई गई है फिल्टर कैपेसिटर में, जो कि यहाँ पे वोल्टेज मिल रही है, लेकिन रेजिस्टेंस में पास नहीं कर रही है। यहाँ पे दोस्तों 0 है। तो जब तक यहाँ पे वोल्टेज हमारी नहीं बनेगी तब तक हमारा एम्पलीफायर चालू नहीं होगा, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए। तो इसके लिए हो सकता है दोस्तों कि आपका रेजिस्टेंस भी ख़राब हो, या फिर आगे कोई भी कंपोनेंट ख़राब हो सकता है। तो इसके लिए हमें इस PCB को हम बाहर निकालेंगे, और जो हमारा फाइनल जो इसमें जो प्रॉब्लम है अब सेम इसी बोर्ड का है, जो कि यहाँ पे हमारी वोल्टेज नहीं पास हो रही है। इधर 2 बोर्ड हमने चेक कर लिया है, बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को पूरा कम्प्लीटली अगर वॉच कर लेंगे तो आप कोई भी एम्पलीफायर, इस मॉडल की कोई भी एम्पलीफायर आप रिपेयर कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने पूरी डिटेल से आपको बताया हुआ है, और मैं बता रहा हूँ कि हर बोर्ड में कहाँ कहाँ पे आपको क्या चेक करना है। तो मैं इस PCB बोर्ड को मैंने बाहर निकाल लिया है, और बाहर निकालने के बाद में सबसे पहला जो हम चेक करेंगे तो इसकी जो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जो लगी हुई थी, तो रेजिस्टेंस आपको चेक करना है। तो रेजिस्टेंस को सबसे पहले आपको यहाँ पे डिसोल्डर करके इसकी जो पिन है उसे हम ओपन कर लेंगे। तो देखने में दोस्तों रेजिस्टेंस जली हुई नज़र नहीं आ रही है, लेकिन फिर भी ये शॉर्ट हो सकती है। और ये हमारा सप्लाई वायर है, जो कि आप रेड और ब्लैक कलर की आप देख रहे हैं, यही हमारा सप्लाई है। और दोस्तों इसे पहचानने के लिए जहाँ पे भी कोई भी बोर्ड हो जहाँ पे बड़ा कैपेसिटर लगा हो, वो हमारी सप्लाई उसी में इन होती है। तो सप्लाई के पास में जो रेजिस्टेंस है वो हमारी बिल्कुल जली हुई नज़र तो नहीं आ रही, लेकिन फिर भी हम इसे चेक करेंगे क्योंकि वोल्टेज यहाँ पे पास नहीं हो रही है। तो मैं यहाँ से डिसोल्डर वायर की मदद से इसकी जो पिन है उसे हम ओपन कर लेंगे, और फिर हम वोल्टेज यहाँ पे चेक भी करेंगे। हो सकता है हमारी रेजिस्टेंस ख़राब हो सकता है अगर हमारी रेजिस्टेंस अगर ठीक भी हो तो दोस्तों आगे कोई भी कंपोनेंट ख़राब हो जिसके कारण वोल्टेज हमारी ड्रॉप हो जा रही है। तो यहाँ पे हमने इसे ओपन कर लिया है, और ओपन करने के बाद में एक बार हम फिर इस मशीन में लाइन इन करेंगे और वोल्टेज टेस्ट करेंगे, देखते हैं हमारी वोल्टेज बन रही है या नहीं। यहाँ पे दोस्तों अगर वोल्टेज हमारी बनेगी तो बिल्कुल एम्पलीफायर हमारी ओके हो जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे वोल्टेज हमारी यहाँ पे भी ठीक है। और ये हमारा रेजिस्टेंस के पिन में अगर चेक करते हैं तो रेजिस्टेंस में दोस्तों वोल्टेज पास हो रही है जहाँ पे हमने ओपन किया हुआ है, लेकिन जैसे ही हम यहाँ पे इसमें सोल्डिंग फिर से करके देखेंगे तो रेजिस्टेंस तो हमारा ठीक है दोस्तों। तो एक बार हम इसमें सोल्डिंग करके और फिर से वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे सोल्डिंग फिर से कर दिया हूँ।
रेजिस्टेंस में जो जिसको मैंने ओपन किया था। और देखेंगे फिर से ये 0 हो चुका है। अभी यहाँ पे वोल्टेज मिल रही थी मुझे, और फिर जैसे ही हमने सोल्डिंग किया तो दोस्तों यहाँ चेक करने के लिए इस प्रिंट को आपको ट्रेस करना होगा। और जहाँ जहाँ ये ट्रेस गई है यहाँ पे दोस्तों आपको 2 फिल्टर कैपेसिटर और 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। इसी में से कोई प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे दोनों कैपेसिटर ख़राब हो सकते हैं, या फिर इस जगह पे एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है ये भी ख़राब हो सकता है। उसके बाद दोस्तों एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे भी लगा हुआ है, जो कि ये जो ट्रांजिस्टर है यहाँ ये भी ख़राब हो सकता है। 2 ट्रांजिस्टर यहाँ आपको चेक करना है, और तीसरा में दोस्तों एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे भी लगा हुआ है। ये तीनों ट्रांजिस्टर आपको चेक कर लेना है। अगर इसमें से कोई भी शॉर्ट हो जाए तो फिर आपका जो वोल्टेज है वो बैठ जाएगी। तो सबसे पहला जो हम चेक करेंगे, दोनों कैपेसिटर को ही चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम ट्रांजिस्टर की ओर जाएंगे। तो अपने मीटर को कंटिन्यूटी मोड में हम कर लिया हूँ, तो सप्लाई में ही हम यहाँ पे देखते हैं शॉर्टिंग। तो शॉर्टिंग अभी हम चेक कर रहा हूँ मैं इस जगह पे, जो कि यहाँ पे बीप नहीं सुनाई देनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे इस शॉर्टिंग का समस्या बता रहा है यहाँ पे, जो कि कोई भी कंपोनेंट एक शॉर्ट हो चुका है। चाहे वो कैपेसिटर हो सकता है, ट्रांजिस्टर भी हो सकता है। तो मैं कैपेसिटर से ही चेक शुरू करेंगे चेक करने के लिए। तो हम इसे खोल लेते हैं, कैपेसिटर को, दोनों कैपेसिटर बाहर निकालेंगे। तो मैंने आपको इस एम्पलीफायर में पूरा का पूरा गाइड किया है, बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों मैं आपको बताया हुआ है। अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर इसमें से अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो यहाँ से मैंने दोनों कैपेसिटर खोल लिया हूँ, और इसे भी हम चेक करते हैं एक बार। तो दोस्तों ये रहा मेरा जो चोर प्रॉब्लम था, ये रहा मेरा, एक कैपेसिटर मेरा शॉर्टिंग है। तो दूसरे को भी हम देख लेते हैं एक बार। तो ये हमारा बिल्कुल ओके है, ये कैपेसिटर मेरा बिल्कुल ओके है, और ये जो है सो ख़राब है, जो कि दोस्तों इसी कैपेसिटर के कारण पूरी की पूरी सप्लाई बंद हो जा रही थी, जो हमें ऑडियो नहीं मिल रही थी। तो दोस्तों मैंने प्रॉब्लम जो है ढूंढ लिया है। तो ये जो कैपेसिटर है 470 माइक्रोफैरड 25 वोल्ट की है। मैं आपको नज़दीक करके दिखा रहा हूँ, थोड़ी सी ब्लर हो जा रही है। तो देखिए यहाँ पे 25 वोल्ट 470 यूएफ की है। तो यहाँ पे हम दूसरा कैपेसिटर लगाएंगे। तो फिलहाल जो है मैं एक कैपेसिटर अभी लगा रहा हूँ, और फिर हम देखेंगे एक कैपेसिटर में दोस्तों हमारी आवाज़ की क्वालिटी जो है वो कितनी मिल रही है। हो सकता है दोस्तों एक कैपेसिटर में क्वालिटी ना मिले, कभी कभी होता भी है, और किसी किसी में एक कैपेसिटर से ही प्रॉब्लम दूर भी हो जाती है। लेकिन मैं यहाँ पे एक जो ख़राब है उसके जगह पे हम दूसरा रिप्लेस भी करेंगे। तो एक बार हम टेस्ट भी कर लेते हैं बिना दूसरा लगाए हुए। तो यहाँ पर हमने कैपेसिटर को लगा लिया है, और एक बार शॉर्टिंग भी हम चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों अब जो इसकी जो शॉर्टिंग थी वो हमारी चली गई है। तो इसका मतलब है कि हमारी जो प्रॉब्लम है लगभग हो सकता है दूर हो गई हो। तो देखते हैं एक बार इसे हम MP3 चला के, और यहाँ से हम अपने मोबाइल से MP3 एक प्ले करेंगे, और फिर देखते हैं हमारी प्रॉब्लम कितनी हद तक दूर हुई है। तो यहाँ पर एम्पलीफायर का स्विच जो है वो हम ऑन करते हैं, और MP3 सुनते हैं। तो दोस्तों ऑडियो जो है तो इसमें फटी फटी आ रही है, आवाज़ इसमें फट रही है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है आखिर क्यों हो रही है इसके बारे में भी हम देखेंगे। तो एक बार जो है सो हम इसकी जो ऑडियो है फिर से वो डायरेक्ट करके देख लेते हैं यहाँ से। ऐसी तो ड्राइवर बोर्ड में बिल्कुल ओके है, और BT बोर्ड में भी दोस्तों सप्लाई मैंने आपको दिखाया था, सब कुछ नॉर्मल थी, फिर भी अभी जो है सो आवाज़ फट रही है। तो यहाँ से एक बार हम इसे ऑडियो डायरेक्ट करके देख लेते हैं। तो ऑडियो डायरेक्ट करने के बाद में आवाज़ तो क्लियर हो जाती है, बावजूद इसके अब जो हम चेक करेंगे एक बार फिर से हम वोल्टेज चेक कर लेना है मुझे, जहाँ से मैंने कैपेसिटर को रिप्लेस किया था, जो भी मैंने सिंगल कैपेसिटर लगाया हुआ है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज जो है हमें लगभग 6 वोल्ट के करीब मिल रही है, जबकि यहाँ पे इतना नहीं मिलना चाहिए। यहाँ पे कम से कम 12 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए, 12-15 वोल्ट। तो यहाँ पे 6 वोल्ट के करीब मिल रही है, जिसके कारण से ये प्रॉब्लम हो रही है। तो इस रेजिस्टेंस को मैं एक बार डायरेक्ट करके देखता हूँ।
तो दोस्तों रेजिस्टेंस को मैं डायरेक्ट करने के बाद में आवाज़ हमारी बिल्कुल क्लियर हो जा रही थी। तो यहाँ पे एक बार मैं फिर से रीसोल्डिंग कर दे रहा हूँ रेजिस्टेंस में, और इसका जो फिल्टर कैपेसिटर है मैं एक और लगा के कंफर्म चेक करता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जो कैपेसिटर निकाला हुआ है, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने 40 वोल्ट का कैपेसिटर हमने लिया हुआ है, जो कि 470 40 वोल्ट की है, जो कि कोई दिक्कत नहीं है, लगा सकते हैं। तो इसे हम लगा के एक बार फिर आवाज़ की क्वालिटी सुन लेते हैं। तो दोस्तों मन में कोई भी डाउट हो तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो अब जो है तो सारा चेक करने के बाद में अब एक बार हम फिर से एम्पलीफायर को ऑन करेंगे और MP3 चेक कर लेंगे आवाज़ हमारी कितनी क्लियर है। तो देख सकते हैं दोस्तों आवाज़ हमारी बिल्कुल सही सलामत आ चुकी है। तो एम्पलीफायर हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है ये, और इसमें अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आहूजा एम्पलीफायर के बारे में पूरा का पूरा गाइड किया हुआ है। तो दोस्तों आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको इसमें से थोड़ी बहुत भी अगर कुछ नया सीखने को मिला हो तो ज़रूर आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो इसके बाद जो है मैं आपको अगला स्टेप, इसे आपको दोस्तों पूरा कम्प्लीटली आपको टाइट कर देना है, फुल आपको जैसे करते थे आपको वैसे ही टाइट करके रख देना है। तो मैं आपको कैमरे को यहाँ से निकाल करके भी और इसमें एक बार फिर आपको चेक करके भी बताऊंगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी टाइट कर लेता हूँ। और तो दोस्तों मेरा एक चैनल और भी है जो कि RK टेक्निकल गाइड के नाम से है। तो आपने उस चैनल में विजिट नहीं किया है तो दोस्तों आपके उसको भी आप जाके देख सकते हैं और उसको भी आप लोग सपोर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे कैमरे को निकाल लिया हूँ और एक बार इसे मैं फिर से चेक करके आपको दिखाते हैं बिल्कुल लाइव टू लाइव। तो देख सकते हैं हमारे एम्पलीफायर में लाइन आ चुकी है, लाइन तो पहले भी आती थी। तो दोस्तों ऑक्स 1 हमारा भी बिल्कुल ठीक है। अब ऑक्स 2 हम चेक करेंगे। ये हमारा 1 है और इसके नीचे ऑक्स 2 में टेस्ट करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों। तो वीडियो दोस्तों आप लोगों को कैसी लगी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।